हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। देखिए फ्रेंड्स, 4 मशीन है जैसे भी और लोडिंग पॉइंट है। इधर इधर एक मशीन है, उधर एक मशीन है, उधर एक मशीन है और उस साइड एक मशीन है। जेसीबी का सब मशीन है। देखिए फ्रेंड्स, मैंगो का बगना है पूरा। देखिए मेरे मैंगो का ट्री है पूरा मैंगो वाला। इधर जैसे 380 है, इधर 215 है, इधर पहाड़ किनारा है। ये पूरा एरिया कटिंग हुआ है और इतना कटिंग भी करना है आगे, लास्ट तक कटिंग होगा। जेसीबी 38, देखिए फ्रेंड्स, जेसीबी 38 एक इधर है और उधर 215 दो है। अभी गाड़ी एक एक लोडिंग हो रहा है और इतना एरिया पूरा कटिंग हो गया है ऑलरेडी और भी करना है बाकी इधर।